अस्सलाम वालेकुम। फैक्ट अबाउट एवरीथिंग के दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि मच्छरों की आवाज़। आप सोने लगते हैं, अचानक से आपको एक तेज़ सी आवाज़ कान के करीब सुनाई देती है। आप हड़बड़ाकर उठते हैं, गुस्से या झुंझलाहट में फ़ौरन हवा में हाथ मारते हैं, जैसे किसी अनदेखी आफत से किंग फो कर रहे हों। आवाज़ गायब हो जाती है, या तो आपका वार ठीक निशाने पर लगा या फिर आवाज़ पैदा करने वाला ये नाहंजार आपसे दूर चला गया। ये आवाज़ किसी और की नहीं, एक अदद मादा मच्छर की थी। ये सवाल ये है कि मच्छर आवाज़ कैसे निकालते हैं? क्या हमारी तरफ मुंह से? नहीं। मच्छरों की आवाज़ दरअसल इनके नन्हे से परों की तेज़ी से हिलने से पैदा होती है। एक मच्छर एक सेकंड में तकरीबन 1000 मरतबा अपने पर हिलाता है। मादा मच्छर अमूमन 600 मरतबा, जिससे ऐसी आवाज़ पैदा होती है कि इसकी ऊपरी सतह तेज़ी से हिल रही होती है। एक स्पीकर के पर्दे का यूं हिलना इसके इर्द गिर्द मौजूद हवा में दबाव को बदलता है और एक मौज या लहर पैदा करता है। इससे हवा में मौजूद एटमों में इर्तियाश पैदा होता है। ये मौज दरअसल आवाज़ कहलाती है। ये जब आपके कान के पर्दे पर पड़ती है तो कान का पर्दा भी इसी तरह से हिलता है जैसे स्पीकर का पर्दा हिल रहा होता है। इसमें कान की मौज या लहर को कान के जरिए बरकी सिग्नल की सूरत दिमाग सुनता है और यूं आपको आवाज़ सुनाई देती है। मच्छर अपने पर हिलाने की रफ्तार को बदल सकता है, जिससे इसकी उड़ान के साथ साथ आवाज़ भी बदलती है। एक नर मच्छर इंसानों को नहीं काटता, पौधों और फूलों का रस चूसकर इनसे खुराक हासिल करता है, जबकि एक मादा मच्छर इंसानों और दीगर जानवरों का खून इसलिए चूसती है क्योंकि इसमें एक ख़ास तरह का प्रोटीन होता है जो मादा मच्छर में मौजूद नहीं होता। कुछ लोगों को मच्छर ज़्यादा काटते हैं, वजह गालबन इनके जिस्म से निकलने वाली बू मच्छरों को ज़्यादा महसूस होती हो। मच्छर किस तरह की जिस्मानी बू पर ज़्यादा आते हैं ये हमें मालूम नहीं। दुनिया भर में मच्छरों की 3000 से ज़ायद इकसाम हैं। ये और दीगर कई कीड़े मकोड़े गर्म और मरतूब मौसम में ज़्यादा अफजाइश करते हैं। एक मादा मच्छर एक हफ्ते में 3000 अंडे देती है। ये अपने अंडे पानी में देती है, जिनसे लार्वे बनते हैं और तैरते हैं। इसलिए अपने इर्द गिर्द के माहौल को और पानी को ख़त्म करना ज़रूरी है ताकि इनमें मच्छर अंडे देकर बच्चे पैदा ना करें और मलेरिया और डेंगू से बचा जा सके। 2020 की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में हर साल तकरीबन 2.5 करोड़ अफराद मलेरिया का शिकार होते हैं, जिनसे 6.25 लाख के करीब अमवात वाक़या होती हैं। अमवात का तनासुब तरक्की पजीर और में गरीब ममालिक में ज़्यादा होता है। 2020 में इनमें से 37% मरीजों का ताल्लुक पाकिस्तान की अफगानिस्तान और ईरान के करीब सरहदी इलाकों से था। 2019 के एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में मलेरिया के इलाज के लिए फ़ी कस तकरीबन 3000 रुपये से ज़ायद खर्च उठता है। ये रकम शायद कुछ लोगों के लिए मामूली हो, मगर पाकिस्तान की ज़्यादातर आबादी गाँव और देहातों में रहती है, जिनकी फ़ी कस माहाना आमदनी 30,000 रुपये से भी कम होकर 2016 पाकिस्तान शुमारियाती इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक उनके लिए ये रकम खर्च करना भी मुमकिन नहीं होता। यही वजह है कि पाकिस्तान में मलेरिया जैसे काबिल इलाज मर्ज से मरने वालों की तादाद ज़्यादा है। I should fuck her in the Benz.